Hello dear students, welcome to an academy, India's largest online learning platform, and I hope everyone is fit and fine. So am I audible and visible to everyone? Meri voice clearly sabko aa rahi hai? Please confirm guys, am I audible to everyone? Yeah, good evening Naresh, Brijesh, Avnesh, Varsha, Praful Rajput, दीपा प्रिया हनी वैशाली कांडपाल या एम आई ऑडिबल टू एवरीवन गाइस प्लीज कंफर्म या कविराज ओके गाइस वेलकम टू अकेडमी इंडियाज लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म एंड सब्सक्राइब अन अकेडमी राइट नाउ इफ यू आर सब्सक्राइबिंग अन अकेडमी यू विल बी गेटिंग डेली लाइव क्लासेस इन दीज लाइव क्लासेस यू कैन आस्क योर डाउट्स फ्रॉम योर एजुकेटर You will get a structured course means the course will be covered from basic up to the advanced level. So ensure that your preparation is up to the standard of UPSC. You will be getting live tests and quizzes. Live tests and quizzes means you will getting your all India ranking, your performance analysis, everything. And you will be getting unlimited access. Unlimited access means by a single subscription, you will be getting courses, access to the courses of prelims, mains, interview. In main exam, it covers all paper of GS, paper 1, paper 2, paper 3 and paper 4 and optional paper. So basically, ek single subscription se aapko pure course access milta hai. So prelims, mains, interview, everything is included. Main exam mein GS ke all 4 papers plus optional papers, everything, essay paper, language paper, each and everything. So this is not a subscription for a single course. But this is subscription for the entire UPSC. So guys, you will just download an Academy app right now. This is a wonderful app with latest features and fully feature loaded app and latest content. It is going to definitely help you in the upcoming exams. So guys, myself Gaurav Gupta, I am author, mentor and motivator. I have been teaching experience of 8 years and I have mentored more than 85,000 students across the country. I have been associated with various prestigious institutes in Delhi. This is my Unacademy profile link. Just download Unacademy app and search my profile and download it. मेरी जो भी classes होंगी Unacademy पे आपको free of cost देखने को मिल जाएंगी. Just follow my profile and Unacademy underscore Gaurav Gupta is my official Telegram channel. So join this also. So जो भी lectures की PDF है अभी coming 1 or 2 days में I will share all the PDF of the last 2 months in this particular channel. So join it right now. So guys, you will get classes from top educators, including me. आप अपने पसंद के एजुकेटर से अपने टाइम अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग पढ़ सकते हैं. And there are 15,000 plus courses which are available on Unacademy right now. These courses are meant to enable you to achieve your success. To enable you are getting a proper rank to clear IAS exam. So guys, Unacademy Plus में आपको मिलते हैं live classes, test series, unlimited practice sessions and structured schedule. So UPSC की preparation में on an average 2 years का time लगता ही है. To prepare for UPSC on an average it takes around 2 years. So I would recommend to subscribe for 2 years plan. So subscription fee for 2 years plus course is 64,000 rupees. If you apply this code GG10, this code is really very important in connecting you with me. So just use this code GG10 when you are subscribing for Unacademy. You will get instantly 10% discount and your fee will be 57,600 rupees. And for 1 year it is 44,000 rupees. You will apply, if you apply this code GG10, instantly you will get 10% discount and your fee will be 39,600 rupees. Unacademy Iconic is the latest variant which has been launched due to the heavy demand by students. In this, you will get features of plus course like live class, test series, unlimited practice and structured schedule. Yeh aapko milega hi. But apart from this, you will get a personal coach, a personal trainer will be assigned to you. That personal trainer will be responsible to, plan your studies, to plan your schedule, to plan your timetable. Then, you will be getting daily mains question and answer practice. There will be study planner on weekly basis and you will be getting a personalized feedback. So fees for 2 years is 99,000 for Unacademy Iconic subscription. And again, if you apply this code GG10, this code is very, very important. So don't forget to apply this code. When you apply this code, instantly you will get 10% discount and your fee will be 89,100 rupees for 2 years. And for 1 year, it is 64,000 rupees.
And when you apply this code GG10, so instantly you will get 10% discount and your fee will be 57,600 rupees for 1 year iconic subscription. Yes. Now let us start a topic of tropical cyclone. Yes. Yes, Singh, on an average Unacademy pay, for each subject there are more than a dozen faculties. Okay. मान लीजिए आपको मेरा पढ़ाना समझ में नहीं आ रहा, तो मेरा जैसे सब्जेक्ट कोई दूसरे फैकल्टी पढ़ा रहे होंगे आप उनको भी पढ़ सकते हैं. सो इस तरह की फैसिलिटी आपको ऑन एकेडमी ही प्रोवाइड कर सकता है. तो गाइस, बिकॉज दिस इज द लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म इन इंडिया. ओके, आप किसी भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करते हो सपोज करो, एंड वहां पे आपको जो भी फैकल्टी उन्होंने प्रोवाइड किया आपको उन्हीं से ही सेटिस्फाई होना पड़ेगा. दैट इज मैंडेटरी. आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, दैट इज द सेकेंडरी थिंग. जो फैकल्टी उन्होंने प्रोवाइड किया आपको उन्हीं से पढ़ना पड़ेगा. But this is not a case in academy, in unacademy basically. So what happens here, कि अगर मान लो आपको geography मेरा पढ़ाया समझ नहीं आ रहा, तो there are n number of faculties, आप किसी और को देख सकते हैं. आपको मान लीजिए economy किसी एक faculty समझ नहीं आ रहा, तो आप कोई दूसरा subject का faculty, same subject का faculty, मतलब दूसरा कोई faculty देख सकते हैं उसमें. Yes guys, so tropical cyclone. Yesterday we have studied about temperate cyclone. So I told you that there is a very vast difference between temperate cyclone and tropical cyclone. So temperate cyclones are formed due to the frontogenesis process. Frontogenesis process means where the fronts of warm air and cold air collides. But in tropical cyclone case, what happens basically? In tropical cyclone case mein high pressure, the phenomena of high pressure and low pressure, ye dono yahan pe kaam karta hai. So tropical cyclones are intense cyclonic storms that develop over the warm oceans of the tropics. The surface atmospheric pressure in the center of tropical cyclone tends to be extremely low. So this is the center portion of a cyclone. This is central portion. This is called eye of the cyclone. इसको हम eye बोलते हैं. What we call this? This is called eye of the cyclone. Okay. The cyclone का जो central portion होता है, that is known as eye. Yes. Yes, good evening, Dipali, Sumit Yadav, Brijesh, Shrikant, Tadik Malde, Kaviraj, Yash Singh, Krishna Kumar, Kaviraj, Mahadev, Riddhi Divedi, Ashwina, Neetu, Deep Shikha, Rajiv, Priyanka Singh, Pooja Bharti, Shreyash, Priyanka Singh, Deep Shikha, okay, fine. So guys, please keep this point in your mind. The central part of the cyclone is a low pressure region. ये जो central portion दिख रहा है आपको, this is the low pressure region, and इस low pressure region को we called eye. This low pressure region is known as eye. So how a tropical cyclone is formed? Let us discuss this with a diagram. ठीक है? Let us discuss this with a diagram. So for a cyclone to for a tropical cyclone to form, there are certain precondition, there are certain prerequisite. Number one, the most important one is there should be an enclosed sea. What do you understand by an enclosed sea? Yes guys, enclosed sea ka matlab kya hota hai? Enclosed sea means here that a land part should be surrounded, that a ocean should be surrounded, or at least on three sides by a land part. Suppose this is a land part and this is the ocean body, or this is the sea body. So for the formation of a tropical cyclone, it is necessary that it should be surround, the water body should be surrounded by land part on its three sides. This one, third side, and the second side, and the third side. So at least the water body should be surrounded by three land parts. आप इंडिया का एग्जाम्पल ले लीजिए. लेट अस टेक द एग्जाम्पल ऑफ इंडिया. सो गाइस,
And here comes the Myanmar and then Thailand. And this is how the Bay of Bengal is there. You can see that in India, maximum of the tropical cyclones hits the eastern coast of India. Yani ki this Odisha coast. Eastern coast pe sabse zyada cyclone aata hai India mein. Right? Yes. So there should be a bay. Bay means what? This is a water body which is surrounded by land on its three sides. So what happens basically during the summer time? Like this is the earth. So during summer time, the sun is vertically overhead over the northern hemisphere. Sun jo hota hai vertically northern hemisphere ke upar hota hai. Yes, it's itna clear ho raha hai sabko ki nahi clear ho raha guys? Itna sabko clear ho raha hai ki nahi ho raha hai? So northern hemisphere jo sun hai summer ke time mein sun is overhead over the northern hemisphere. So what happens here? The land part has very high temperature. This T is representing temperature. So this entire land part is having very high temperature. Okay. When this land part is having very high temperature, so what happens here basically? This land part, suppose this is the land part. This is the another land part. And this is the water body. So during the summer, what happens? The land part absorbs an enormous amount of heat. The land part absorbs enormous amount of heat, and due to that very reason, it starts transferring heat through conduction mode to the ocean body. Yani conduction method ke through, conduction process ke through, the heat starts getting transferred to the ocean. What do you understand by the conduction process? Like for example, this is an iron rod. Ab maan lo agar ye iron rod hai, and if I am heating this iron rod, then what happens? Gradually after maybe 10 minutes, after 15 minutes, after 20 minutes, my fingers will start feeling heat of this iron rod because the heat has transferred from this point to this point by the process of conduction. So in the same way, the heat is transferred from this land towards the sea through the process of conduction, and gradually what happens? The convection heat starts forming here in the ocean body. At some points, the convection heat starts rising. Convection heat means what? It means like for example, if you are heating a pan, agar aap tawa heat kar rahe hain, and us tawe ko aapne ek ghante tak heat kar raha hai, you have heated that pan for 1 hour. So what happens? If you just raise your hand 1 feet or 2 feet above that pan, you will feel the heat of the pan. So that is basically the convection heat. अगर आप उस तवे के ऊपर थोड़ा सा हाथ लाके रखेंगे, मतलब टच नहीं करना है, टच करोगे तो फिंगर चिपक जाएंगी, स्किन चिपक जाएगी और फिर आप मेरे को ढूंढोगे. सो मैंने ये नहीं बोला कि टच करना है. व्हाट आई एम सेइंग कि कोई तवा आप गर्म कर रहे हैं और उसको आपने लगभग आधे घंटे तक, 15 मिनट तक, 45 मिनट से गर्म कर रखा है. सो व्हाट हैपेंस, ग्रेजुअली थोड़ी देर बाद क्या होगा, उस कंडक्शन में से कन्वेक्शन हीट निकलनी स्टार्ट हो जाएगी. यस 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 एजनाथ, वी कैन से कि AJ, we can say कि वो एक रेडिएशन टाइप में होती है, बट कन्वेक्शन हीट इज क्वाइट डिफरेंट इन, ओके, क्वाइट सिमिलर टू रेडिएशन. बट सो यहां से क्या होगा, कन्वेक्शन हीट निकलने स्टार्ट हो जाएगी, एंड बिकॉज दिस एरिया इज कंटिन्यूसली रिलीजिंग हीट, सो ड्यू टू दैट वेरी रीजन यहां पर क्या होगा, लो प्रेशर डेवलप हो जाएगा. यहां पर क्या डेवलप हो जाएगा, लो प्रेशर डेवलप हो जाएगा. यस, इतना क्लियर हो रहा है कि लो प्रेशर कैसे डेवलप हो रहा है. स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, विल अंडरस्टैंड दिस स्टेप बाय स्टेप. सो इज दिस क्लियर और नॉट, हाउ दिस लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड, इज दिस क्लियर और नॉट? यस गाइस, प्लीज डू लाइक एंड शेयर द सेशन ऑल्सो, प्लीज गाइस. या प्लीज टेल मी नाउ, आर यू क्लियर विद द फैक्ट दैट हाउ द लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड ऑन ओवर द वॉटर बॉडी? प्लीज रिस्पॉन्ड. यस गाइज, प्लीज रिस्पॉन्ड. Okay, Riddhi. So what happens, since the low pressure has been created over the water body, on an alternative, the land will be having high pressure in comparison to this particular body. So what happens, is high pressure ki taraf se winds jo hai low pressure ki taraf move karna start karenge. Winds will start moving towards this low pressure. Winds will start moving towards this low pressure from the high pressure. Is this clear or not?
Yes, radiation medium is not required. So guys, what I'm saying, during the summer time, like this is the summer time, and the land part is absorbing enormous amount of solar radiations. Land part बहुत ह्यूज क्वांटिटी में सोलर रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर रहा है. व्हाट हैपेंस हियर, सो लैंड पार्ट हीट हो जाता है एंड धीरे धीरे क्या होता है, ये हीट जो है ओशन बॉडी में या सी में जो है ये कंडक्शन के थ्रू, कंडक्शन प्रोसेस के थ्रू हीट को ट्रांसफर करता रहता है. इट कीप्स ट्रांसफरिंग दिस हीट थ्रू द कंडक्शन प्रोसेस थ्रू द सी बॉडी. सो व्हाट हैपेंस, आई टोल्ड यू कि यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने के लिए इट इज नेसेसरी that the ocean or the water body should be covered by the land on its three sides. So take the example of Bay of Bengal. The Bay of Bengal tino sides se land part se covered hai. So yahan se kya ho raha hai, heat transfer ho rahi hai, lagatar ocean body mein heat transfer ho rahi hoti hai, and due to the transfer of heat certain convection waves at a particular point starts rising. Aur jahan pe convection waves start honi rise kar jati hai, वहां पे क्या होता है, लो प्रेशर डेवलप हो जाता है. व्हेन दिस लो प्रेशर हैज डेवलप्ड इन अल्टरनेट इन कंपैरिजन टू दिस लो प्रेशर, द लैंड पार्ट विल बी हैविंग हाई प्रेशर. ओके, द लैंड पार्ट विल बी हैविंग हाई प्रेशर. सो व्हाट हैपेंस, इस हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड्स जो है डाइवर्ट होना चालू हो जाते हैं. वी हैव स्टडीड दिस थिंग नंबर ऑफ टाइम्स दैट विंड हैज अ टेंडेंसी टू मूव फ्रॉम हाई प्रेशर टुवर्ड्स लो प्रेशर. सो इज दिस क्लियर हाउ दिस लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड गाइस? Yes, Nath, Deepshika, clear? Okay, fine. So now, how are tropical storms are formed? How are tropical storms are formed? So high humidity and ocean temperatures of over 26 degrees Celsius are major contributing factors. The water evaporates from the ocean surface and comes into the contact with a mass of cold air forming clouds. Okay, a column of low pressure develops at the center, winds forms around the column. As the pressure in the central column weakens, the speed of the wind around it increases. So guys, keep this point in your mind ki low pressure kaise create hua tha. Ye theoretical portion books mein jaise bhi likha hoga, बट इट्स माई प्रॉमिस कि कितनी भी डिफिकल्ट लैंग्वेज बुक्स में लिखी होगी, आई विल सिंप्लीफाई दैट लैंग्वेज फॉर यू, आई विल सिंप्लीफाई द कॉन्सेप्ट फॉर यू, राइट? बट थोड़ा सा फोकस होकर समझना पड़ेगा चीजों को. सो अभी हमने ये समझा है कि ओशियन बॉडी के ऊपर लो प्रेशर कैसे डेवलप हुआ है. स्टेप बाय स्टेप चलेंगे अभी. ओके, स्टेप बाय स्टेप यू विल मूव. सो अभी हमने समझा है कि हाउ डज लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड ओवर द ओशियन बॉडी. नाउ tropical storms, so most storms have an average pressure of 950 millibars. To be classified as tropical cyclones, sustained wind speeds must be greater than 118 kilometers per hour at the storm center. यानी कि किसी तूफान को cyclone बनने के लिए 118 kilometer per hour की speed जरूरी होती है. Okay, 118 किलोमीटर पर आवर की स्पीड इज नेसेसरी टू ट्रांसफॉर्म अ स्टॉर्म इनटू अ साइक्लोन. नाउ द मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आर, अब ये पॉइंट्स प्लीज सब लोग याद रखना, ये पॉइंट्स आपको प्रीलिम्स में मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चंस दे आ जाएंगे एंड उस मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस में बहुत ज्यादा चांसेस हो सकते हैं कि आपको कॉन्सेप्ट्स को थोड़ा सा अलट पलट के देने और आप वहां पे कंफ्यूज हो जाएं. यस, नमस्ते मेघा चौधरी. यस यस मीत वचानी, अभी हम सिर्फ वाटर बॉडी पे लो प्रेशर कैसे डेवलप हुआ है अभी हम उस पे आए हैं. अभी मैं आगे और बताऊंगा उसमें. ट्रॉपिकल साइक्लोन अभी नहीं बना है, अभी हमने बात करी है सिर्फ लो प्रेशर की, जो मैंने आपको डायग्राम ड्रॉ करके दिखाया है. ओके, नाउ इट हैव विंड्स दैट एक्सीड 34 नॉट्स, दैट मींस 39 miles per hour. If the winds blow clockwise, the tropical cyclone winds blows clockwise in the southern hemisphere and counterclockwise about their center in the northern hemisphere because of the Coriolis force of the earth.
Okay, clear or not clear? Because of the Coriolis force of fun. Now, अब आते हैं दोबारा से पिछले वाले डायग्राम पे गाइस. सो पिछले डायग्राम हमने देखा था कि दिस इज द लैंड एंड दिस इज द ओशन बॉडी एंड अगेन दिस इज अ लैंड. Again, this is a land. So, guys, what happened? I told you that land is very heat ho jata hai, and land starts transferring heat through the process of conduction to the water. Land heat, heat jo hai, by the process of conduction starts transferring to the water, and gradually a low pressure depression develops over the ocean body and the winds start converging. The winds start converging towards this low pressure from high pressure, and in this process, जब ये winds इस low pressure की तरफ converge हो रही होती है तो earth की Coriolis force की वजह से they acquire a circular motion. Earth की Coriolis force की वजह से क्या होता है? They acquire a circular motion. अभी सोचा है कि जो साइक्लोन है वो सर्कुलर मोशन में क्यों जाता है? यस, तो बिकॉज ऑफ द Coriolis फोर्स. बिकॉज ऑफ द Coriolis फोर्स. नाउ अब ये विंड्स जब यहां पर पहुंचती हैं तो दीज विंड्स स्टार्ट्स रिलीजिंग देयर लेटेंट हीट. व्हाट इज लेटेंट हीट? इट इज द स्टोर्ड हीट इन द बॉडी. किसी में भी लेटेंट हीट होती है. आपके अंदर भी लेटेंट हीट है, मेरे अंदर भी लेटेंट हीट है. तो स्टोर्ड हीट को बोलते हैं लेटेंट हीट. तो ये विंड्स यहाँ पे अपनी लेटेंट हीट को लगातार रिलीज करना स्टार्ट कर देती है. एंड व्हेन दीज विंड्स स्टार्ट्स रिलीजिंग देयर लेटेंट हीट तो क्या होता है? जो लो प्रेशर डेवलप हुआ था वो लो प्रेशर और ज्यादा इंटेंसिफाई होना स्टार्ट हो जाता है. सो हियर द लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड and the winds are converging from various directions and they are acquiring a circular motion because of the Coriolis force of the earth. अब क्या होगा? धीरे धीरे इसी direction में yes, धीरे धीरे इसी direction में क्या होगा? latent heat जो है release होनी चालू हो जाती है. latent heat जब release होनी चालू हो जाती है तो यहाँ पे क्या होता है? water का evaporation भी होता है. और वाटर जब इवेपोरेट हो रहा होता है तो ऊपर जाके ये वाटर कंडेंस होता है और उसके बाद क्या होता है? बहुत और ज्यादा क्वांटिटी में लेटेंट हीट को रिलीज करता है जिसको हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन. यानी वाटर वेपर जैसे कंडेंस होगा तो इट विल रिलीज इट लेटेंट हीट और यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा. ओके, सो दिस इज हाउ अब वर्टिकल मूवमेंट अभी स्टार्ट हो गया. यहाँ पे वर्टिकल मूवमेंट स्टार्ट हो गया है. तो इतना पॉइंट ध्यान रखना. पिछले डायग्राम में मैंने आपको समझाया कि लो प्रेशर कैसे डेवलप हुआ है. अब मैं दूसरे डायग्राम आपको समझा रहा हूं. सेकंड डायग्राम में आई एम एक्सप्लेनिंग यू कि हाउ दिस वर्टिकुलर मोशन हैज बीन डेवलप्ड. ये वर्टिकल स्ट्रक्चर कैसे डेवलप हुआ है हमने यहाँ पे भी बात करनी स्टार्ट कर दी है. ओके, यहाँ पे लगातार इवेपोरेशन हो रहा है और ऊपर जाके ये विंड्स कोल्ड होने के बाद क्या होगी? कंडेंस हो जाएंगी. लगातार और ज्यादा लेटेंट हीट रिलीज होगी और साथ के साथ क्या होगा? लेटेंट हीट और कंडेंसेशन की वजह से क्या होगा? वाटर यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी इस रीजन में. यस, इतना क्लियर है सबको? यस गाइस, इतना सबको क्लियर है? देखो प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप समझना है, लेकिन अभी तक बहुत सारे लोगों ने लाइक नहीं करा है सेशन को. बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं करा है, तो प्लीज लाइक द सेशन ऑल्सो. ओके, इट्स ओके नीलकंठ, आबिदा तबस्सुम. मेरी नजर में स्टूडेंट सिर्फ स्टूडेंट होता है. यू शुड हैव अ फायर इन योर यू नो हार्ट कि यू हैव टू क्रैक दिस एग्जाम. नो मैटर वेदर यू आर फ्रॉम साइंस बैकग्राउंड, वेदर यू आर फ्रॉम कॉमर्स बैकग्राउंड, वेदर यू आर फ्रॉम आर्ट्स बैकग्राउंड, कोई फर्क नहीं पड़ता बेटा इस चीज से. ठीक है,
बहुत सारे मैंने आर्ट्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट देखे हैं जो टॉप कर गए, बहुत सारे मैंने साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट देखे हैं जो क्वालिफाई भी नहीं कर पाए या फिर कम रैंक लेके आए हैं. ओके, सो दिस इज नॉट एट ऑल अ फैक्टर, ये फैक्टर ही नहीं है बिल्कुल भी. सो आपकी जो भी स्ट्रीम है, जो भी स्ट्रीम है, जस्ट प्रोसीड, जस्ट स्टडी अबाउट, रिग्रेसली स्टडी करो, स्टडी बाय हार्ट. सो गाइज, फर्स्ट डायग्राम में वी हैव स्टडीड अबाउट हाउ द लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड, एंड इन द सेकंड डायग्राम वी आर सीइंग कि ये वर्टिकुलर स्ट्रक्चर कैसे डेवलप हो रहा है. अब आगे चलते हैं, आगे थोड़ा सा मूव करेंगे आगे. सो यहाँ पे इस डायग्राम में, इस एनिमेशन से आपको काफी ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि ये वेपर्स ऊपर जा रहे हैं, लगातार ऊपर जा रहे हैं, और फिर उसके बाद ये ठंडे होकर नीचे इधर को साइड में कोल्ड विंड आ रही है, लेकिन ये दोबारा से इस तरीके से एक सर्कुलर मोशन यहाँ पे डेवलप हो रहा है. सो गाइस, फॉर अ साइक्लोन टू फॉर्म सेवरल प्री कंडीशंस मस्ट बी मेट. देयर शुड बी अ वार्म ओशन वाटर ऑफ एटलीस्ट 26.5 डिग्री सेल्सियस थ्रू आउट अ सफिशियंट डेप्थ, अननोन हाउ डीप बट एटलीस्ट ऑन द ऑर्डर ऑफ 50 मीटर. कितनी डीपनेस होनी चाहिए ओशन वाटर की, हीट की, ये कोई अभी इस पर कोई एक यूनानिमिटी नहीं है, बट एक माना जाए कि 50 मीटर की गहराई पे जो टेम्परेचर है ओशन का, दैट शुड बी अराउंड 26.5 डिग्री सेल्सियस. द वार्म वाटर्स आर नेसेसरी टू फ्यूल द हीट इंजन ऑफ द ट्रॉपिकल साइक्लोन. An atmosphere which cools fast enough with height is unstable enough such that it encourages thunderstorms activity. Yes, भाई सूर्य प्रताप सिंह पूछ रहे हैं कि who is more powerful, IAS और army officer. So guys, देखो दिल में तो हमारे army बसी होती है, okay? और दिल और दिमाग पे IAS, तो दोनों की अपनी अपनी importance है, दोनों के अपने अपनी इंपॉर्टेंस है. ऐसा क्वेश्चन ही नहीं पूछा जाना चाहिए मेरे हिसाब से. आर्मी ऑफिसर का काम आईएएस ऑफिसर नहीं कर सकता, और आईएएस ऑफिसर का काम आर्मी ऑफिसर नहीं कर सकता. तो राइट मैन एट राइट प्लेस, ये एक प्रिंसिपल होता है एडमिनिस्ट्रेशन में. तो बॉर्डर पे आर्मी ऑफिसर्स की जरूरत होती है, एडमिनिस्ट्रेशन में आईएएस ऑफिसर्स की जरूरत होती है. दैट शुड बी द आंसर. नाउ, सो इट इज द थंडर स्टॉर्म activity which allows the heat stored in the ocean waters to be liberated for the tropical cyclone development. Relatively moist layers near the mid troposphere, dry mid levels are not conducive for allowing the continuing development of widespread thunderstorm activity. Now there should be a minimum distance of around 500 km from the equator. Some of the Earth's spin, यानि कि Coriolis force, is needed to maintain the low pressure of the system. Systems can form closer to the equator, but it's a rare event. A pre-existing disturbance near the surface with sufficient spin and inflow is required. So tropical cyclones cannot be generated spontaneously. To develop, they require a weakly organized system with sizable spin and low level inflow. अब इतनी चीजें इसमें लिखी है, थ्योरी वाली पार्ट, राइट? इतनी थ्योरी वाली पार्ट लिखी है, ये आपके सिर्फ रेफरेंस के पर्पज से है. बाकी जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसको ध्यान से समझो, ये टॉपिक आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा. सो सेकेंड डायग्राम में हमने समझा था, जो मैंने ड्रॉ किया था इस ग्रीन बोर्ड पे, सेकेंड डायग्राम में हमने समझा था कि किस तरीके से वर्टिकल स्ट्रक्चर साइक्लोन डेवलप करता है, साइक्लोन का वर्टिकल स्ट्रक्चर कैसे डेवलप होता है. सो दिस इज ओशन बॉडी, एंड गाइस दिस इज द लैंड पार्ट. This is the land part. So what happens here? कि low pressure create हुआ, the winds started converging here.
एंड ग्रेजुअली व्हाट हैपेंड, अ वर्टिकल स्ट्रक्चर इज डेवलप, एक वर्टिकल स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है। और आपके माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए कि वर्टिकल स्ट्रक्चर को इट शुड क्रॉस ट्रोपोस्फेयर, इट शुड क्रॉस स्ट्रेटोस्फेयर। तो ये जो फनल शेप बनता है, ये फनल शेप जो बनता है कि ऊपर से वाइड है और नीचे से नैरो कैसे बनता है बेसिकली, देखो गाइस यहाँ पे क्या होता है, आपकी जो ट्रोपोपोज की जो लेयर होती है, जो ट्रोपोपोज के ऊपर लेयर होती है ये वाली, दिस इज द ट्रोपोपोज लेयर, ये इस साइक्लोन इस वर्टिकल स्ट्रक्चर के लिए एक तरह से रूफ की तरह एक्ट करती है, एक दीवार की तरह एक्ट करती है, ओके, एक छत की तरह। सो व्हाट हैपेंस बेसिकली, व्हाट हैपेंस बेसिकली कि ग्रेजुअली साइक्लोन लगातार ऊपर की तरफ मूव करता जा रहा है, लगातार ये जो है स्ट्रक्चर ऊपर की तरफ मूव करता जा रहा है, लेकिन अब ये जो वॉल है ये इसको प्रेस कर रही नीचे तरफ, तो क्या होगा, धीरे धीरे ये प्रेशर मतलब ये वाइड होता जाएगा ऊपर से, धीरे धीरे ऊपर से वाइड होता चला जाएगा, और धीरे धीरे ऊपर से वाइड होता चला जाएगा, तो इस तरीके से एक फनल शेप ये स्ट्रक्चर डेवलप कर लेगा। अब यहाँ पे ये साइक्लोन पूरी तरह से फुल्ली फ्लैश डेवलप हो गया है, ये साइक्लोन एक फुल्ली फ्लैश डेवलप हो गया है। यहाँ पे क्यों डेवलप हुआ है, क्योंकि ऊपर जो ट्रोपोपोज है, ट्रोपोपोज जो लेयर है, ट्रोपोस्फेरिक लेयर जो है बेसिकली, उसने इसको एक रूफ की तरह, या उसने उसको एक रूफ की तरह कंप्रेस किया है, लेकिन नीचे से मूवमेंट लगातार ऊपर चल रहा है, तो व्हाट हैपन, ये मूवमेंट इस तरह से होना चालू हो जाएगा, ये मूवमेंट इस तरह से ऊपर होना स्टार्ट हो जाएगा। साउंड्स लॉजिकल और नॉट, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है चीज ये? यस यस ब्रिजेश, एकदम सिंप्लीफाइड लैंग्वेज समझ रहे हैं इसको, लैप्स रेट ये सब चीजें तो हमें पता है कि भाई ऊपर जाके टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, तो ट्रोपोस्फेयर पे क्या है, टेम्परेचर कम है एज कम्पेयर टू द लोअर एटमोस्फेयर, तो ऑब्वियसली क्या होगा, जो कोल्ड ऊपर का जो एटमोस्फेयर है, जो ऊपर का जो कोल्ड एटमोस्फेयर है, वो इसके लिए रूफ की तरह, एक छत की तरह ही एक्ट करेगा। अब लगातार नीचे से प्रेशर पड़ रहा है लेकिन ऊपर आप मूव नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या होगा, ये अपर लेवल पे एक्सपेंड होना स्टार्ट हो जाएगा। यस, इतना सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है? या गाइस प्लीज टेल मी, इज दिस क्लियर टू एवरीवन और नॉट, सबको क्लियर है ये, सबको क्लियर है ना? प्रियंका सरकार, दीपा प्रिया, प्रियंका सरकार, प्रफुल्ल राजपूत, सादिक मारदे, एजे नाथ, सूर्य प्रताप सिंह, वैशाली, सब पर आंसर दो प्लीज, सबके सब रिस्पॉन्स देंगे। यस बताइए प्लीज, सबको क्लियर है ये? यस गाइस प्लीज टेल मी। देखो ये कॉन्सेप्ट बड़ा मजेदार कॉन्सेप्ट है, ये आप सोचते हो साइक्लोन, अम्फन साइक्लोन आ गया, पानी साइक्लोन आ गया, कैसे बन गया, अभी समझेंगे। अभी तो साइक्लोन ये ओशियन के बीच में है, अभी हम देखेंगे कि ये ओशियन के बीच में से कोस्ट पे कैसे आता है। अभी गाइस हम ये भी चीज समझेंगे कि साइक्लोन जो है कोस्टल कोस्ट पे कैसे आता है ये, ठीक है? अब ये ओशियन के बीच में बना हुआ एकदम। यस सबके सब रिस्पॉन्स देंगे, मैं आई जस्ट वॉन्ट कि मेरा ईच एंड एवरी स्टूडेंट, एक एक स्टूडेंट को चीज समझ में आनी चाहिए। किसी को अभी भी डाउट है तो बिल्कुल शर्माए ना, अभी पूछ ले इस चीज को। यस ना, एजे इक्वेटर से थोड़ा ऊपर बनेगा, डोल्ड्रम से ऊपर बनेगा बेटा ये। यस प्लीज टेल मी। चलो तो मैं मान सकता हूं सबको क्लियर हो चुका है ये, ओके आई कैन एक्सपेक्ट कि सबको क्लियर हो गया है। नाउ अब हमने ये समझ लिया कि साइक्लोन जो है ओशियन में बन गया है, साइक्लोन ओशियन में बन गया है, अब ये साइक्लोन कोस्ट को हिट कैसे करेगा ये चीज समझेंगे थोड़ी सी यहां पे। लेकिन हाउ दिस साइक्लोन या ये जो सर्कुलेशन बना है विल हिट द कोस्ट, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है कि ये साइक्लोन कोस्ट को कैसे हिट करेगा। लेकिन इसको समझने से पहले थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट को भी समझ लेते हैं साथ के साथ, जो इतनी मेहनत से आपके लिए पीपीटी बनाई है, ओके बेटा। डोल्ड्रम वाला जो ITCZ है ना प्रियंका, वो ऊपर नीचे शिफ्ट होता है, तो हम ये प्रैक्टिकली ऐसा नहीं कह सकते कि डोल्ड्रम रीजन में साइक्लोन आएगा ही नहीं, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सन शिफ्ट होता है ड्यूरिंग द समर टाइम, विंटर टाइम में शिफ्ट होता है सदर्न, विंटर टाइम में सदर्न हेमिस्फीयर शिफ्ट होता है, तो ऊपर नीचे जब ITCZ शिफ्ट हो रहा है तो प्रैक्टिकली तो इक्वेटर पे भी जो है साइक्लोनिक कंडीशंस क्रिएट होंगी ही होंगी,
ऐसा नहीं है. ओके नाउ व्हाट आर द कंडीशंस फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन. गाइस ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, मैं एक बार फॉर्मेलिटी के लिए आपको ये सारा मैटर जो यहाँ पे लिखा है मैंने पढ़ देता हूँ. बट इससे पहले प्लीज मेरा कोड नोट कर लीजिए सब लोग, एंड आपके फ्रेंड्स, आप कोई भी जब भी अनअकैडमी सब्सक्राइब कर रहे हैं प्लीज यूज माई कोड GG10 एंड ये दिस विल बी अ स्मॉल टोकन ऑफ अप्रिशिएशन फ्रॉम योर साइड फॉर माई वर्क. सो यूज माई कोड GG10 टू सब्सक्राइब अनअकैडमी. आप नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं, मान लें आपके कोई फ्रेंड कर रहे हैं, आपके कोई कजिन कर रहे हैं, और ये कोड सभी कोर्सेज में अप्लीकेबल है. चाहे आप SSC का कोर्स करा रहा है कोई आपका फ्रेंड, चाहे आपका कोई कजिन बैंकिंग कोर्स के लिए सब्सक्राइब कर रहा है, चाहे कोई IIT JEE नीट किसी के लिए भी सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो GG10 कोड इज एप्लीकेबल एवरीवेयर और किसी भी कोर्स में आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा. तो प्लीज कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड. यस सो लिटिल चेंज इन द विंड विद हाई विंड शेयर दैट इज लेस देन 40 किलोमीटर पर आवर फ्रॉम सरफेस टू ट्रोपोपोज. देयर शुड बी लार्ज वैल्यू ऑफ विंड शेयर ट्रेंड टू डिस्टर्ब द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द थंडरस्टॉर्म that are important to the inner part of a cyclone. There should be a connection between the tropical cyclone and the wind speed. Okay. Now, it is a tropical depression. शुरुआत में जो low pressure होता बनता है, that is known as depression, tropical depression. When the maximum sustained wind speed is less than 63 km per hour. तो जब 63 km per hour से कम की speed है, then it is called a depression. It is a tropical storm when the maximum sustained wind speed is more than 63 km per hour. जब इस depression में इस low pressure की तरफ winds 63 km per hour की speed से ज़्यादा की speed से move कर रही है, then it will be called a tropical storm. तब इसको हम बोलेंगे tropical storm. Okay. और ये cyclone Amphan का the Hindu newspaper का cutting था. इसको एक बार जरूर देख लेना. सॉरी टाइम्स ऑफ इंडिया का था ये. दिस वाज द कटिंग ऑफ टाइम्स ऑफ इंडिया. सो इसको एक बार जरूर पढ़ लेना यहाँ पर. नाउ इसके बाद क्या होता है कि जब विंड 119 किलोमीटर पर आवर से ज्यादा हो जाती है, तब एक तरीके से प्रॉपर तरीके से ट्रॉपिकल साइक्लोन में डेवलप हो जाता है. ट्रॉपिकल साइक्लोन्स कैन बी हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स वाइड एंड कैन ब्रिंग डिस्ट्रक्टिव हाई विंड्स, टोरेंशियल रेनफॉल. टोरेंशियल रेनफॉल मतलब एकदम तूफानी बारिश, ठीक है, स्टॉर्म सर्ज, ऊंचे ऊंचे तूफान आएंगे एंड ओकेजनली टोर्नेडोज भी आएंगे यहाँ पर. नाउ सो गाइस हमने पढ़ा कि पिछले डायग्राम में हमने देखा था, जो डायग्राम मैंने ड्रॉ किया था, तो दिस इज द लैंड. दिस इज द लैंड पार्ट. And this is the ocean. And now our tropical cyclone. Has developed. अब क्या है, ट्रॉपिकल साइक्लोन यहां पे डेवलप हो गया है. ओके ट्रॉपिकल साइक्लोन यहां पे डेवलप हो चुका है. नाउ व्हाट हैपेंस, अब ये साइक्लोन, अभी इस साइक्लोन से कोई हार्म नहीं होगा सोसाइटी को, बट ये साइक्लोन डिस्ट्रक्टिव कम बनेगा जब ये सोसाइटी को हिट करेगा. अब इसके लिए एक दूसरा कॉन्सेप्ट हमें समझना पड़ेगा, रिवाइज करना पड़ेगा, बल्कि हमने उसको पहले पढ़ा है. तो गाइज आपको याद है अर्थ है ये. And this is sun. So during summer time, the sun is vertically overhead over the northern hemisphere. और इसकी वजह से क्या होता है, जो ITCZ है ये भी shift हो जाता है northern hemisphere की तरफ. और ITCZ के साथ जो winds होती है, ये winds भी जो है इस ITCZ के साथ आगे move करती है. तो अब इंडिया का example ले लो. मान लो ये इंडिया है, मान लो क्या इंडिया ये है.
और यहाँ पे ये पूरा बे ऑफ बंगाल हो गया। नाउ व्हाट हैपेंस कि सपोज करो कि यहाँ पर एक साइक्लोन क्रिएट हो गया है, साइक्लोन यहाँ पे क्रिएट हो गया है जो मैंने पिछले अभी डायग्राम को दिखाया। अब क्या होगा बेसिकली कि जब ट्रेड विंड्स, सॉरी जब ये ITCZ, दूसरे कलर से बना देता हूं मैं, जब ITCZ विंटर्स के टाइम पे ये ITCZ ऊपर शिफ्ट हो रहा है तो ये ITCZ लगभग इंडिया के ऊपर ऐसा आ जाता है। ओके, जब ITCZ इंडिया के ऊपर आ जाएगा तो इसको चेस करती हुई ये विंड्स भी जो है इधर मूव करना स्टार्ट करेंगी। और जब ये विंड्स यहां मूव इस साइक्लोन के ऊपर से आएंगी तो क्या होगा बेसिकली कि ये विंड्स क्या करेंगे बेसिकली इस साइक्लोन को यहां से अपनी जगह से डिटैच करके, यानी अपनी जगह से इसको हटा के आगे इस कोस्ट पे स्ट्राइक करेंगी। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, आपने देखा होगा कि ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा वाली कोस्ट पे काफी ज्यादा तूफान से जो है, काफी ज्यादा साइक्लोन से तबाही होती है। और इस रीजन में क्या होता है, धीरे धीरे साइक्लोन जो है ये साइक्लोन मूव करना चालू कर देगा आगे। ये साइक्लोन धीरे धीरे विंड्स के इन्फ्लुएंस में आके कोस्ट की तरफ मूव करना स्टार्ट करेगा। और धीरे धीरे क्या होगा, जैसे जैसे कोस्ट पे हिट होता जाएगा वैसे वैसे इसकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी और एक पर्टिकुलर पॉइंट पर आने के बाद ये एकदम डेड हो जाएगा। ओके, सो दिस इज हाउ द ट्रॉपिकल साइक्लोन वर्क्स। यस, यस तारिक मार दे, ठीक है बेटा आपने पढ़ा होगा लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसको नहीं पढ़ा है, तो एक डिसेंट स्पीड रखना बहुत जरूरी होता है। ओके, एक डिसेंट स्पीड रखना बहुत जरूरी होता है ताकि सबको समझ में आ जाए। सबका IQ लेवल आपका जैसा नहीं हो सकता है, तो हर किसी का IQ लेवल अलग है, तो इसलिए बेसिकली जो है डिफरेंस आ सकता है समझने में सबके। तो बेसिकली साइक्लोन, ट्रॉपिकल साइक्लोन कोस्ट तक कैसे पहुंचता है, तो इट रीचेस टू द कोस्ट बिकॉज ऑफ द ईस्टर्ली विंड्स। ये जो ट्रेड विंड्स है जो सदर्न हेमिस्फीयर से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की तरफ आ रही है, क्यों आ रही है, बिकॉज ये जो ITCZ है ये ऊपर शिफ्ट हो गया है। ITCZ ऊपर शिफ्ट हो गया तो इस ITCZ के पीछे पीछे ये विंड्स जो है आना चालू कर देंगी। और ऐसे कंडीशन में क्या होगा, इस साइक्लोन को, ये जो साइक्लोन है इंडिया की ईस्टर्न कोस्ट पर स्ट्राइक करेगा और हैवी रेनफॉल, हैवी तबाही मचाएगा। सबसे पहले जिस एरिया को स्ट्राइक करेगा वहां पर ज्यादा तबाही होगी, उसके बाद जब दूसरे एरिया पर मूव करेगा तो उसकी इंटेंसिटी थोड़ी और वीक हो जाएगी, तीसरी बार थोड़ी और वीक हो जाएगी, चौथी पांचवी बार छठी बार तक आते आते सिक्स टाइम तक आते आते ये और ज्यादा वीक हो जाएगी। ओके, नाउ मैं थियोरेटिकल पोर्शन एक बार आपके लिए रीड कर देता हूं, अदरवाइज आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। द इंपैक्ट ऑफ अ ट्रॉपिकल साइक्लोन एंड एक्सपेक्टेड डैमेज डिपेंड्स नॉट जस्ट ऑन विंड स्पीड बट ऑल्सो ऑन फैक्टर्स सच एज द मूविंग स्पीड, ड्यूरेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग विंड एंड एक्यूमुलेटेड रेनफॉल ड्यूरिंग एंड आफ्टर लैंडफॉल, सडन चेंज ऑफ मूविंग डायरेक्शन एंड इंटेंसिटी, द स्ट्रक्चर ऑफ द ट्रॉपिकल साइक्लोन एज वेल एज ह्यूमन रिस्पॉन्स टू ट्रॉपिकल साइक्लोन डिजास्टर्स। यस, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैव नो फ्रंट्स। ट्रॉपिकल साइक्लोन में कोई फ्रंट्स नहीं बनते हैं, फ्रंट्स किसमें बनते हैं, मॉडरेट मतलब टेम्परेट साइक्लोन्स में। तो प्लीज कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड, एसोसिएटेड विद लाइक द मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स ऑफ द पोलर फ्रंट, दे आर ऑल्सो स्मॉलर देन द मिड लैटिट्यूड साइक्लोन, मेजरिंग ऑन एन एवरेज ऑफ अराउंड 550 किलोमीटर इन डायमीटर। मैच्योर ट्रॉपिकल साइक्लोन्स यूजुअली डेवलप अ क्लाउड फ्री आई एट their center. Next, so this is how a cyclone is formed. जहाँ पे जो air है वो heat होने के बाद ऊपर उठ रही है, लगातार ऊपर उठ रही है, and the air is releasing its latent heat, and this is how the tropical cyclone is getting developed. In the eye, जो cyclone का जो central portion होता है, cyclone का जो central point होता है, जो केंद्र बिंदु होता है, उसको हम eye बोलते हैं, इसको हम eye बोलते हैं। और ये आई एक लो प्रेशर रीजन होता है, ये एकदम शांत जोन होता है, एकदम काम जोन होता है। सो सराउंडिंग द आई आर बैंड्स ऑफ ऑर्गेनाइज्ड थंडरस्टॉर्म क्लाउड्स फॉर्म एज वार्म एयर मूव्स इन एंड अप इनटू द स्टॉर्म। जैसे ही आई वाला पार्ट खत्म होगा तो जितना ये वाला पार्ट है यहाँ पे बहुत भयंकर, बहुत हैवी क्लाउड्स होंगे एंड इसके अलावा बहुत ही हैवी थंडरस्टॉर्म्स भी यहाँ पे होंगे। द स्ट्रॉन्गेस्ट एंड द हैवीएस्ट प्रेसिपिटेशन आर फाउंड इन द एरिया नेक्स्ट टू द आई, यानी जैसे ही आई खत्म होती है, आई वाला रीजन क्या है, मान लो ये आई वाला रीजन है, ये आई है,
और ये कोई शहर है, इस शहर के ऊपर से ये आई जा रही है, ये आई किसी शहर के ऊपर से जा रही है साइक्लोन की। तो अभी एकदम शांत रहेगा यहाँ पे, कोई विंड नहीं चलेगी, एकदम बहुत ही नॉर्मल सी कंडीशन रहेगी। और उसके बाद जैसे ये आई पास होगी, जैसे ये आई पास होगी और साइक्लोन की एक्चुअल पार्ट इसके ऊपर से मूव करेगा, यहाँ पे बहुत ही हैवी रेनफॉल होगी। इसलिए ही ये एक बहुत बड़ी मतलब एक कहावत बनी हुई है, तूफान आने के पहले शांति, वो यही है बेसिकली। ओके, सो द स्ट्रॉन्गेस्ट विंड्स एंड द हैवीस्ट प्रेसिपिटेशन आर फाउंड इन द एरिया नेक्स्ट टू द आई वेयर अ वर्टिकल वॉल ऑफ थंडरस्टॉर्म क्लाउड्स डेवलप ओके फ्रॉम द अर्थ सरफेस टू द टॉप ऑफ द ट्रोपोस्फेयर। नेक्स्ट, नाउ व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो स्ट्रक्चर ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन बिल्कुल सेम है जो मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले क्या होगा कि यहाँ से वेव्स ऊपर उठना स्टार्ट करेंगे, ये यहाँ से ऊपर स्टार्ट होना चालू होगा, धीरे धीरे क्या होगा जो ट्रोपोस्फेयर वाली लेयर है, ठीक है, जो ट्रोपोस्फेरिक लेयर क्रॉस करने के साथ क्या होगा, ये इसको कंप्रेस करेगा, इसको एक तरह से रूफ की तरह एक्ट करेगा, यहाँ पे ग्रेजुअली इट विल वाइडन, ऊपर से लगातार वाइड होता चला जाएगा, वाइड होता चला जाएगा, नीचे से नैरो होता चला जाएगा और एक फनल शेप, एक चिमनी जैसी शेप ये डेवलप कर लेगा एंड दिस विल बी अ ट्रॉपिकल साइक्लोन। अब ये साइक्लोन को दूसरी विंड्स जब आएंगी आईटीसीजेड के मूवमेंट पे, तो इन विंड्स को जो है दूसरे जो ईस्टर्नली विंड्स है वो ट्रेड विंड्स बेसिकली इसको अपने साथ आगे खींच के इंडिया तक ले आते हैं या कॉन्टिनेंट्स के ईस्टर्न साइड पर ले आते हैं। द सर्कुलर आई और द सेंटर ऑफ अ ट्रॉपिकल साइक्लोन इज एन एरिया कैरेक्टराइज बाई लाइट विंड्स, फाइन वेदर एंड ऑफन क्लियर स्काई। द आई इज द रीजन ऑफ लोएस्ट सर्फेस प्रेशर। द आई इज सराउंडेड बाई अ डेंस रिंग ऑफ क्लाउड नोन एज द आई वॉल। दिस मार्क्स द मोस्ट डेंजरस पार्ट ऑफ द साइक्लोन हैविंग द स्ट्रॉन्गेस्ट विंड्स एंड हैवीएस्ट रेनफॉल। ये जो आई वॉल वाला पार्ट है, जो आई वॉल ये है, ओके, दिस इज द आई वॉल, तो दिस इज द आई वॉल, और ये वाला जो पार्ट है सबसे डेंजरस पार्ट होता है, सबसे ज्यादा टर्बुलेंस वाला पार्ट होता है ये। गाइज यूज माई कोड GG10 एंड गेट 10% डिस्काउंट ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन। GG10 कोड आप अनअकैडमी के किसी भी कोर्स पे लगा सकते हैं, NDA, CDS, SSC, बैंकिंग, NEET, IIT या फिर UPSC या स्टेट PSC का कोई भी कोर्स आप ले रहे हैं, तो जस्ट रेफर योर फ्रेंड्स ऑल्सो, अपने फ्रेंड्स को भी मेरा कोड आप सर्कुलेट कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। दिस विल बी अ स्मॉल टोकन ऑफ अप्रिशिएशन फ्रॉम योर साइड टू मी। नाउ रडार एंड सैटेलाइट इमेजरी ऑफन शो दैट द आई वॉल क्लाउड्स आर द इनर मोस्ट कॉइल ऑफ अ सीरीज ऑफ स्पाइरल रेन बैंड क्लाउड्स दैट एक्सटेंड हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स फ्रॉम द सेंटर एंड टिपिकली प्रोड्यूस वेरी स्ट्रॉन्ग विंड स्क्वेल्स। स्क्वेल्स मतलब वही जो स्पाइरल से बेसिकली। द आई वॉल इज नॉट ऑलवेज सिमेट्रिकल, इन फैक्ट एट एनी वन टाइम इट इज कॉमन फॉर द स्ट्रॉन्गेस्ट कन्वेक्शन एंड सरफेस विंड टू बी इन वन पार्ट ऑफ द आई वॉल। सो गाइज दिस इज ऑल अबाउट दिस पर्टिकुलर कोर्स, दिस इज ऑल अबाउट फॉर द ट्रॉपिकल साइक्लोन टॉपिक। किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, बाकी मैं एक बार इसका रिकैप बता देता हूँ जल्दी से। सो गाइस, ट्रॉपिकल साइक्लोन कैसे बनता है? ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने के लिए सबसे पहले जरूरी है एक ऐसा ओशियन या एक ऐसी वाटर बॉडी होनी चाहिए जो तीन तरफ से लैंड पार्ट से सराउंडेड हो। द लैंड पार्ट शुड बी सराउंडेड बाय द ओशन बॉडी और द सी बॉडी और द वाटर बॉडी शुड बी सराउंडेड बाय लैंड ऑन इट्स थ्री साइड्स। ओके, फिर क्या होगा, गर्मियों में लैंड जो है ज्यादा हीट एब्जॉर्ब करती है, जब समर में लैंड ज्यादा हीट एब्जॉर्ब कर रही है तो क्या होगा, ये लैंड अपनी हीट को ओशन वाटर को ट्रांसफर करना चालू कर देती है और धीरे धीरे क्या होता है, ओशन वाटर भी हीट होना चालू हो जाता है और 26.5 डिग्री सेल्सियस का जब टेम्परेचर पहुंचता है तो क्या होता है, यहाँ से कन्वेक्शन वेव्स, कन्वेक्शन हीट निकलने स्टार्ट हो जाती है एंड ग्रेजुअली यहाँ पे लो प्रेशर डेवलप हो जाता है। इस लो प्रेशर को फिल करने के लिए हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड्स मूव करना स्टार्ट कर देती हैं और जब हाई प्रेशर से विंड्स की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देती है तो ये विंड्स यहाँ पे अपनी लेटेंट हीट को रिलीज करती रहती हैं और उससे क्या होता है, इवेपोरेशन ऊपर और होता रहता है
और ये एक सर्कुलर वर्टिकुलर मोशन डेवलप कर लेते हैं, सर्कुलर वर्टिकल मोशन डेवलप हो जाता है। बट यहां पर जो ट्रोपोपोज लेयर है, ट्रोपोपोज लेयर एक्ट एज अ वॉल फॉर दिस वर्टिकल स्ट्रक्चर और इसको कंप्रेस कर दिया है लगातार, ये नीचे से ऊपर मूव कर रहा है लेकिन ये इसको नीचे कंप्रेस कर रही है, तो क्या होगा यहाँ पे ये वाइड होना चालू हो जाएगा, यहाँ पे ये वाइड होना स्टार्ट हो जाता है और इस तरह से एक फनल शेप इसकी डेवलप हो जाती है। तो जब फनल शेप डेवलप हो गई है ओशन बॉडी पे, मान लो कहीं पे ओशन बॉडी पे ये फनल शेप डेवलप हो गई, इस तरह का एक साइक्लोन डेवलप हो गया है, तो जो ईस्टर्लीज है ITCZ की मूवमेंट की वजह से क्या होगा, ये विंड्स उसको खींच के कोस्ट की तरफ ले आएंगी और फिर कोस्ट पे ये जो है डिवास्टेशन क्रिएट करेगा। यस, सबको क्लियर है गाइस? इज दिस क्लियर टू एवरीवन गाइस? यस बच्चों, सबको क्लियर है ना ये? हाँ जी बताइए, सबको क्लियर है? किसी को कोई डाउट है? थैंक यू दीपांशु। ओके फाइन, एनी गति चिंगलेम्बा, दीप प्रिया, अवनेश, ओके दीपक प्रिया, वर्षा सिंह, चले फाइन गाइस। और अब हम कल मिलते हैं और इंडियन ओरिजिन एंड मैकेनिज्म ऑफ मॉनसून द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। कल मॉनसून का टॉपिक कंप्लीट करने के बाद हम, अगर कल ही टॉपिक कंप्लीट हो गया, वैसे मुश्किल है कल कंप्लीट होना, लेकिन अगर कल ही कंप्लीट हो जाता है तो वी विल स्टार्ट ओशनोग्राफी। तो ओशनोग्राफी 2 दिन में आपकी खत्म हो जाएगी, 2 दिन में ओशनोग्राफी के टॉपिक्स खत्म करके, 2 या 3 दिन मैक्सिमम, उसके बाद विल स्टार्ट वर्ल्ड ज्योग्राफी। और वर्ल्ड ज्योग्राफी में हम प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, थ्योरी कम पढ़ेंगे। थ्योरी में क्या होगा कि कॉफी गार्डन को फजेंडा बोलते हैं, फार्मर्स को फैला बोलते हैं, ओके। बट UPSC क्या पूछेगा कि मेडिटेरेनियन सी से इनकी किसकी कोस्ट लाइन लग रही है, ठीक है, एंटार्क्टिक या ब्लैक सी के साथ कौन सी कंट्री कोस्ट लाइन बना रही है, इनमें से कौन सी कंट्री लैंडलॉक है, इनमें से कौन सी कंट्री से इक्वेटर पास नहीं हो रहा है। तो हम दोनों चीज़ों को मिक्सअप करके करेंगे और अब हमारा एकदम रिगरस प्रैक्टिस मोड स्टार्ट होने वाला है। सो इसलिए मैं अब आपको लगातार बोल रहा हूँ, प्लीज़ कीप रिवाइजिंग द प्रीवियस टॉपिक्स, दो दे आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट। हमने काफ़ी चीज़ों को कवर कर लिया है एंड आई एम श्योर आपको बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्टली पेपर में मिल जाएंगे। बस आप अच्छे से पढ़ाई करिए एंड वेन एवर यू आर सब्सक्राइबिंग एन अकेडमी सो यूज माई कोड GG10, यूज माई कोड GG10। और गाइज, अब अन अकेडमी ने आप लोगों के लिए ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए एक्सक्लूसिवली चैनल लॉन्च कर दिया है। मेरे भी लेक्चर्स आपको बहुत जल्द उसमें देखने को मिल जाएंगे ज्योग्राफी ऑप्शनल के, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा उसके लिए, आई एम वर्किंग ऑन दैट। तो ज्योग्राफी ऑप्शनल और ऐसे बहुत सारे ऑप्शनल्स आपको जो है अन अकेडमी के यूट्यूब चैनल में मिल जाएगा, जस्ट एक बार जाके चेक कर लीजिए। आई विल शेयर द लिंक इन माई अनअकैडमीज ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल ऑल्सो। तो गाइज, इसी के साथ आई विल क्लोज दिस सेशन नाउ। थैंक यू वेरी मच फॉर स्टेइंग विद मी। गुड नाइट, टेक केयर, सी यू टुमारो एट द सेम टाइम। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर।